ओह इतना क्लोज। इसको नहीं देना चाहिए तो ये काम दौर अपना आएगा यारो, जो खुद पे हो यकीन तो जिंदगी हंसी तुझे कल बुलाएगा। है जुनू सा सीधी अंकित सिंग द सॉन्ग। अरे तो फिर उनके साथ रहने क्यों नहीं लग जाती? ये एक साल भर गया। अरे मंकी फीडर वो बैठ के अपना खा रहे हैं आराम से। तुम्हारी प्लेट साइवी टेक योर प्लेट। अरे दो मुझे, तुम्हारी बन रही है। अच्छा प्लेट ऐसे दे रही है? हां पूरी तो अपनी बात कर 2 3 पकड़ मुझे बोलना चाहता Wanda, Soda. I'm gonna say Wanda. सबसे मिलके जाएंगे ना हम। लेफ्ट बिहाइंड, लेफ्ट बिहाइंड। अच्छा कैमरा क्या? ये देसी खतरों की खिलाड़ी। तू भी जा, तेरी वीडियो ले लूँगा। अब दिख रहा है ना? क्या ढूंढ रही है तुम? अब दिख रहा है ना? सौरभ साउथ बहुत देरी है यार। उस दिन भी वो कैसे चला गया था, इसमें भी वो कैसे गया होगा? मछली क्या भैया क्या चल रहा है? अभी तो छाती बाकी है। धीरे धीरे जा जा, पाँव रख लीजिए, फिर पाँव का आदत होगी, फिर यहाँ तक आदत होगी, फिर यहाँ तक। ये देखो लिंका बोल रहे, वो नहीं चाहिए। अरे मैं इनका लीडर हूँ। अरे आगे टेक माय बैक फ्लोटिंग फोटो। दुश्मन की बहन। अरे आगे आगे जा। हाँ चलो ऐसे ऐसे हाथ नहीं पीछे। यहाँ की साइड भैया को पता है। हमारी गंदी आवाज आ रही है, चलो उसमें कुछ और गाना डाल देना। साइड भी गिरेगी, अगर खड़ी होके आएगी तो पक्का गिरेगी। दो डाय बहुत दूर से कैमरा मैन ही पकड़े मतलब। Hi guys, I have to change now. जाऊंगा प्लीज गो इन चेंज। अरे इसको पकड़ के रखना, उड़ना चाहिए कहीं। अरे तो मस्त है, एक बार बंद कर दे, आजा। अंधेरा हो जाएगा। अरे it has no floor only. पर बाहर ही नहीं रख सकते, इधर से फट गया तो मस्त है यार। तू भी नहीं क्या? वो अंदर कुछ सोचेंगे क्या कर रहे हैं। हाँ सच में, बस इतना ही काफी है। वो सोच रहे हैं। हाँ जो एक्चुअली मुझे चेंज करना है, सो कॉल कैन। ओके बाय नंदिया, अब मेरा नया रूम देखना तुम। हां इसमें फ्लोर नहीं तो थोड़ा ऐसे का नहीं मालूम। ये कैसे होता है मुझे सभी खुद कर रहे थे, मेरे को क्यों बुलाया? होता कैसे भी हो गया क्या? हो गया ला बुला। ये हमारे चेंजिंग रूम। ये इसमें डालेगा पहले? हाँ पहले इसमें डालूंगा, बहुत बड़ा काम किया मैंने। हम साथ साथ हैं। नहीं है किसी को पता भी नहीं चला ना, हम सब साथ हैं। हाँ
What do तूने you उसको क्यों think I नहीं लिया? implied? ये ना तो दाल में काला ही है, कुछ नहीं। हर बार हमको लगता है अब तो ऑफ ऑफ ऑफ, नहीं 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 ऑन ऑन ऑन, हमेशा ऑन ऑन ऑन, हमें तो फिर लगा- ऑफ ऑफ ऑफ, हमें तो लगा नहीं नहीं बार- फिर ऑन ऑन क्या ऑन, है? What are you हमें तो talking लगा about? चैप्टर क्लोज हो गया। That you're talking about. या